देखो भाई सब लोग, ये हमारी दीदी है, दो ये हमारी भाभी है और ये भी हमारी दीदी। हेलो हेलो गाइस, हेलो गाइस। बाबा जय गुरुदेव जन्मभूमि है ये, बहुत ही अच्छा घूमने वाला जगह है। हमारी मौसी का गांव है ये, लुधियानी के पास छितौरा। लुधियानी का ये लुधियानी से लगता है, लुधियानी के पास छितौरा। छितौरा की छितौरा छितौरा। अच्छा अंदर चलो, अंदर चलो। रुको जे करन जाती है। तम्बाकू गुटखा खाना मना, फोटो खींचना मना। रानी तम्बाकू गाँव खाता है। हैं? हाँ अच्छा, अंदर अच्छा। बाबा जय गुरुदेव जन्मभूमि खितौरा। हाँ सब लोग पीछे आओ। अंदर मंदिर खींच चला। लो हमारी पकड़ लो जी जी, ऐसे ऐसे पकड़ लो, ऐसे ऐसे नहीं, इधर आओ ना, बस ऐसे ही पकड़ो, इधर से इधर पकड़ लो, वीडियो चल रही है। हम आ जाओ सामने, इधर आ जाओ। हाय हमारी भी आई, हमारी भी आई, तुम्हारी तो हमने ले ली।